Welcome students, today we are starting with second unit of our subject basic electronics for civil engineering applications. The topic for today is semiconductor materials. This is very important topic as in electronics. So let's start. What is semiconductor? Semiconductors are a group of materials which are having electrical conductivities in between metal and insulator. The conductivity of these materials can also be changed by varying the temperature, optical excitation, and the impurity content. These semiconductor materials are found in column 4 and the neighboring columns of the periodic table. These are termed as elemental semiconductor because they are composed of single species of atom. In earlier days, germanium was the widely used elemental semiconductors, but nowadays silicon is majorly used in transistors, rectifiers, and in our integrated circuit or ICs. In addition to elemental material, compounds of column 3 and 5, they can also make up compound semiconductor. So column 4 materials are termed as elemental semiconductors. While column 4 material is combined with column 3 and column 5, they can make compound semiconductor. So this is the periodic table and this represents the elemental semiconductor. So silicon and germanium are the widely used semiconductors. The nearby elements like aluminium, phosphorus, gallium and arsenic, they make the compound semiconductors. Some advantages and disadvantages are there for the semiconductor. The advantages are as follows. The first one is semiconductors have low weight and small size. The service life of a semiconductor is very long, for thousands of hours. The power losses is very low in semiconductors and the supply voltage which is required for a semiconductor, it is also low. There are a number of disadvantages which are there in a semiconductor, like they deteriorate in performance with time. The noise level is higher in electronic wall. It is unsuitable for most of the transistors for use at frequencies over tens of megahertz. So whenever the frequency is in tens of megahertz, the transistors nearly don't work at that particular frequencies. There is some performance deterioration at that frequency. The input resistance is also low. The large power handling capability of semiconductor is low. The performance deterioration is there when it is exposed to radioactive emissions. So these were some advantages and disadvantages of a semiconductor. Now, the energy band gap structure of a semiconductor is as follows. Firstly, what is energy band gap structure? Due to the intermixing of atoms in solids, instead of single energy levels, there will be band of energy level formed. These set of energy levels are termed as energy bands. There are mainly three types of band which is found in energy band gap structure. The first one is valence band, the second one is conduction band, and the gap between these two, the valence and conduction band, it is termed as forbidden gap. So, हमारे पास में तीन तरीके के energy band gap हमें मिलेंगे, valence band, conduction band, और इन दोनों के बीच का जो gap होगा, उसको हम बोलते हैं forbidden energy gap. तो valence band क्या है? ये वो बैंड है जिसके अंदर हाईएस्ट ऑक्यूपाइड एनर्जी होती है, यानी जिसके अंदर सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो बैंड हमारा कहलाएगा वैलेंस बैंड. तो किसी भी एटम का जो आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन, आउटरमोस्ट शेल है, उसके अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो आएंगे सब वैलेंस बैंड में. उसी तरीके से अगर हम बात करते हैं कंडक्शन बैंड की, तो कंडक्शन बैंड में देखिए, it is that band which is having the lowest occupied energy, और ये वो band है जिसकी वजह से हमारा जो भी semiconductor है उसके अंदर current conduction होगा. So this band is responsible for current conduction. Now forbidden gap, ऐसा gap जो कि है हमारे valence band और conduction band के बीच में, इसको बोला जाता है forbidden energy gap.
यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन रह नहीं सकता है, ये सिर्फ एक तरीके से गैप है जिसके अंदर कोई एनर्जी नहीं है। सो यहाँ से आप देख सकते हैं दिस बैंड इज द फॉरबिडन वन विदाउट एनर्जी, यहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा। तो जब भी हमारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन जंप करेंगे टू द कंडक्शन बैंड, ये पास होते हैं थ्रू द फॉरबिडन एनर्जी गैप। सो ये फिगर है जो हमें बता रहा है इन तीनों बैंड के बारे में, वैलेंस बैंड, कंडक्शन बैंड और आपका फॉरबिडन एनर्जी गैप। तो देखिए ये हमारे पास में इनर बैंड्स हो गए किसी भी एटम के। अब हमारा इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे रहेगा, दिस इज योर वैलेंस बैंड, दिस इज द मोस्ट ऑक्यूपाइड एनर्जी लेवल बैंड। कंडक्शन बैंड, दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर करंट कंडक्शन, यहाँ पे सबसे कम इलेक्ट्रॉन्स होंगे। सो एंड द गैप बिटवीन दीज टू, दिस इज योर फॉरबिडन एनर्जी गैप। ओके, सो डिपेंडिंग अपॉन द साइज ऑफ द फॉरबिडन गैप, द इंसुलेटर, द सेमी कंडक्टर एंड द कंडक्टर्स आर फॉर्म। सो इसी के बेसिस पे, इस एनर्जी बैंड गैप के बेसिस पे हमारे पास में तीन तरीके की चीजें फॉर्म होती है, इंसुलेटर, सेमी कंडक्टर और कंडक्टर। क्या होता है इंसुलेटर? इंसुलेटर आर सच मटीरियल्स इन विच द कंडक्शन कैन नॉट टेक प्लेस। ये वो मटेरियल्स है जिसकी वजह से हमारा कंडक्शन नहीं होगा ड्यू टू द लार्ज फॉरबिडन गैप। इसके एग्जांपल्स है हमारे पास में वुड और रबर। सेमीकंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स वो मटेरियल्स हैं जिसमें हमारा फॉरबिडन एनर्जी गैप जो है वो है स्मॉल, और कुछ अमाउंट में हमारा कंडक्शन हो सकता है यहाँ पे अगर हमने कुछ एक्सटर्नल एनर्जी यहाँ पे प्रोवाइड कर दी। एग्जाम्पल्स जैसे कि सिलिकन और जर्मेनियम। फिर कंडक्टर्स, कंडक्टर्स वो होते हैं जिसके अंदर हमारा फॉरबिडन एनर्जी गैप बहुत कम होता है, ना के बराबर जो हमारा गैप है वो होता है इन कंडक्टर्स के बीच में। एग्जाम्पल्स हैं इसके कॉपर और एल्यूमिनियम। दिस डायग्राम इज शोइंग द डिफरेंस बिटवीन दीज थ्री, इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर एंड कंडक्टर। हियर यू कैन सी इंसुलेटर में हमारा जो फॉरबिडन एनर्जी गैप है ये बहुत ज्यादा हाई है। अगर हम बात करते हैं सेमीकंडक्टर में तो ये अमाउंट हमारा रिड्यूस हो चुका है। वहीं अगर हम बात करते हैं कंडक्टर्स के अंदर तो देखिए ये दोनों बैंड जो हैं यहाँ पे ओवरलैप हो रहे हैं एक तरीके से। सो देयर इज नेग्लिजिबल एनर्जी बैंड गैप बिटवीन दीज, देयर इज नो फॉरबिडन एनर्जी गैप बिटवीन दीज टू कंडक्शन एंड वैलेंस बैंड इन द केस ऑफ कंडक्टर्स। सो दिस वॉज द एनर्जी बैंड डायग्राम फॉर इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर एंड कंडक्टर। नाउ हमारे पास में दो तरीके के सेमीकंडक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं जो कि है एलिमेंटल सेमीकंडक्टर्स और कंपाउंड सेमीकंडक्टर्स। तो एलिमेंटल सेमीकंडक्टर्स जिसके अंदर सिंगल स्पीशीज ऑफ एटम है लाइक सिलिकन एंड जर्मेनियम जो हमने देखा था कॉलम फोर्थ में होता है पीरियोडिक टेबल को। कंपाउंड सेमीकंडक्टर्स हमारे पास में वो होते हैं जो कि बनते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ कॉलम थर्ड और कॉलम फाइव से विद कॉलम फोर्थ। तो ये हमारे पास में जैसे गैलियम आर्सेनिक फॉस्फाइड, ये हमारे पास में कहलाएगा टर्नरी कंपाउंड, राइट। इसी तरीके से अगर हमारे पास में चार एलिमेंट का कॉम्बिनेशन है तो उसको हम बोलेंगे क्वार्टरनरी कंपाउंड, सच एज इंडियम गैलियम आर्सेनिक फॉस्फाइड। सो ये दो तरीके के हमें सेमीकंडक्टर्स देखने को मिलते हैं, एलिमेंटल एंड कंपाउंड। एलिमेंटल जिसके अंदर सिंगल स्पीशीज ऑफ एटम है, कंपाउंड सेमीकंडक्टर जिसको हमने कॉम्बिनेशन से बनाया है। नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फेनोमेना विच इज फाउंड इन सेमीकंडक्टर्स, दिस इज डोपिंग। तो क्या है डोपिंग? यहाँ पे देखिए द रेजिस्टिविटी ऑफर्ड बाय द सेमीकंडक्टर इन अ स्टेट कैन बी चेंज्ड बाय एडिंग एन इम्प्योरिटी विच चेंजेस द नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स इन द एटम। सो द प्रोसेस ऑफ एडिंग एन इम्प्योरिटी इज कॉल्ड डोपिंग। सो डोपिंग हम क्यों करते हैं? डोपिंग का मतलब क्या है? हम अगर कुछ अमाउंट ऑफ इम्प्योरिटी ऐड कर रहे हैं हमारे प्योर सेमीकंडक्टर के अंदर तो उसको बोला जाता है प्रोसेस को डोपिंग। इसकी वजह से हमारे सेमीकंडक्टर की जो कंडक्टिविटी है वो कुछ अमाउंट से बढ़ जाती है, पर ये जो इम्प्योरिटी है ये इस अमाउंट में ऐड की जाती है कि इम्प्योरिटी का एक एटम होगा 1 मिलियन सेमीकंडक्टर एटम्स के अंदर। So the ratio is very small of impurity addition.
Now, according to doping, the semiconductors can be classified in two major types. One is intrinsic semiconductor, the second is extrinsic semiconductor. तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर वो होता है जो कि प्योर फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर है, जिसके अंदर कोई भी इम्प्योरिटी एडेड नहीं है. प्योर फॉर्म ऑफ सिलिकॉन और जर्मेनियम, जिसके अंदर कोई भी हमारी इम्प्योरिटी एड नहीं है, उसको बोला जाएगा इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर. तो एन इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बिहेव्स एज एन इंसुलेटर एट 0 केल्विन बट एक्ट्स एज अ कंडक्टर एट 300 केल्विन. क्योंकि अगर 0 केल्विन पे होगा तो वहां पे आपके पास में इलेक्ट्रॉन को जंप करने के लिए कोई एक्सटर्नल एनर्जी प्रोवाइडेड ही नहीं होगी, तो इसलिए वो इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा. और 300 केल्विन, क्योंकि वो टेम्परेचर बहुत हाई हो गया है, तो वो कंडक्टर की तरह बिहेव कर सकता है. एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, इट इज ऑब्टेन्ड बाय डोपिंग एन इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर विद ट्राइवेलेंट और पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी एटम्स. तो अगर हमारे पास में हम थर्ड ग्रुप या थर्ड कॉलम या फिफ्थ कॉलम के एलिमेंट्स के साथ में हमारे सेमीकंडक्टर को डोप करते हैं, तो उसके बेसिस पे हमारे पास में दो तरीके की सेमीकंडक्टर्स बनते हैं, जिनको बोला जाता है पी टाइप और एन टाइप. तो देखिए, एन टाइप मटेरियल, इसमें हम ऐड करते हैं पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी, यानी कि जो फिफ्थ कॉलम के एलिमेंट है उसको हम यहाँ पे ऐड करते हैं. इफ अ सिलिकन और जर्मेनियम एटम इन इट्स प्योर फॉर्म is doped with an element of group 5 in a small amount, जैसे कि antimony का अगर हम addition कर रहे हैं, या हम arsenic का addition कर रहे हैं, या हम phosphorus का addition कर रहे हैं, किसके साथ में? Silicon या germanium के साथ में, तो उसको बोला जाएगा n-type material. तो देखिए, हमारे पास में अगर ये आपको दे रखा है, ये आपका antimony है, इसके अंदर 5 valence electrons होंगे, जबकि silicon के अंदर होंगे 4 valence electrons. तो चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन के, चार इलेक्ट्रॉन्स एंटीमनी के, ये आपस में कोवलेंट बॉन्ड बना लेंगे. एंटीमनी का जो एक फ्री इलेक्ट्रॉन बचेगा, ये है आपकी डोनर इम्प्योरिटी. इसकी वजह से आपका करंट कंडक्शन जो है वो बढ़ेगा इन एन टाइप सेमीकंडक्टर. सो दिस इज अ डोनर टाइप इम्प्योरिटी, क्योंकि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्स्ट्रा बचा हुआ है. चार इलेक्ट्रॉन्स ने चार के साथ में बॉन्ड बना लिया, एक देयर वन इलेक्ट्रॉन इज फ्री इन दिस केस. सो दिस इज व्हाई दिस इज टर्म्ड एज एन टाइप मटेरियल और डोनर इम्प्योरिटी मटेरियल. एंड लास्ट, पी टाइप मटेरियल. अगर हम हमारे सिलिकॉन या जर्मेनियम को हमारे थर्ड कॉलम के एलिमेंट के साथ में हम ऐड करते हैं वो इम्प्योरिटी, तो उसको बोला जाएगा पी टाइप मटीरियल. सो If a silicon or germanium atom in its pure form is doped with an element of group 3 in a small amount, such as indium, gallium or boron, तो उस केस में हमारे पास में जो हमें मटीरियल मिलेगा, that will be p-type. अब देखिए, अगर हमारे पास में थर्ड कॉलम के मटीरियल हैं, तो इनके पास में 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जबकि सिलिकन के पास में 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं. तो 3 का बॉन्ड 3 सिलिकन के साथ में बन जाएगा, एंड देयर इज वन इलेक्ट्रॉन विच इज which is not bonded. तो यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन फ्री बचा है, इसको बोलते हैं acceptor impurity. So this creates a hole. सिलिकॉन का जो एक आपके पास में इलेक्ट्रॉन है, वो यहाँ पे बॉन्ड नहीं हो पाया है. So ये एक तरीके से यहाँ पे क्या हो गया, एक होल की तरह एक वैकेंसी यहाँ पे क्रिएट हो गई है. That is why this is termed as acceptor impurity. तो इसकी वजह से भी हमारा करंट कंडक्शन जो है कुछ अमाउंट में बढ़ेगा. इसी को ही बोला जाता है पी टाइप मटेरियल. तो एन टाइप मटेरियल आपका पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी, और इसी को ही डोनर इम्प्योरिटी भी बोला जाता है. वहीं अगर हम बात कर रहे हैं पी टाइप इम्प्योरिटी में, तो पी टाइप इम्प्योरिटी आपकी ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी, या फिर इसको एक्सेप्टर इम्प्योरिटी भी कहा जाता है. So that's all for semiconductor. This is very important topic. ये इसके बारे में introduction था. इसी का ही आगे का part हम next lecture में continue करेंगे. Thank you.